तो दिस इज हाउ यू चेक, और सिस्टम है तो फिर हमें सभी देखना है। अब मैंने यहाँ पे माइनस ले लिया, तो प्लस माइनस अट्रैक्ट, माइनस माइनस रिपेल, फाइन, इक्विलिब्रियम में है। इस पे देखिए तो प्लस माइनस अट्रैक्ट, प्लस माइनस अट्रैक्ट, चलो ये भी इक्विलिब्रियम में आ गया, आ सकता है क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है। ये देखिए तो माइनस माइनस रिपेल, माइनस प्लस अट्रैक्ट, सबकी डायरेक्शन अपोजिट है, तो ये हम कह सकते हैं कि इक्विलिब्रियम में तब होगा जब इसका नेचर नेगेटिव होगा।